अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे, अल्लाह ताला के अमान में होंगे। आप लोगों में से अक्सर लोगों के कमेंट सिर्फ इस बारे में आते हैं कि हमारी वॉशिंग मशीन जो है वो स्पिन क्यों नहीं करती। बेशुमार कमेंट्स आते हैं, तो मैंने सोचा आज इस वीडियो के अंदर आप लोगों को इसकी बेसिक रीज़न बता देता हूँ कि वॉशिंग मशीन ऑटोमेटिक, फुल्ली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन जो है वो स्पिन क्यों नहीं करती, क्या वजह होती है, और अगर आपकी मशीन भी स्पिन नहीं करती तो फिर आपको क्या करना है इस वीडियो में मैं आपको बता देता हूँ। सेम वही स्टेप को फॉलो करना है जो स्टेप मैं आपको बताने वाला हूँ, लेकिन याद रखना है आपने मेरी वीडियो को सबसे पहले तो लाइक कर दीजिए, नीचे कमेंट कर दीजिए कि आप हमारे पुराने फॉलोवर हैं या नए फॉलोवर हैं, ठीक है। कमेंट लाजमी कीजिए, लाइक लाजमी कीजिए और हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम आप लोगों के लिए इसी तरीके से शॉर्ट टिप्स लाते रहें और आप लोग फ़ायदा उठाते रहें। तो हमारे सामने इस वक्त देख सकते हैं कि फुल्ली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन जो है इस वक्त ले डाउन है। हमने इसको ले डाउन किया है। मैंने पहले भी इसके ऊपर कई वीडियोस बनाई, लेकिन लोग फिर भी मुझसे सवाल करते हैं, सर कुछ तो बताएं ना कि क्या वजह होती है, किस तरह होता है। तो देखिए, स्पिन ना करने की 2-3 रीज़न होते हैं। मैं दोनों के 2-3 रीज़न जो हैं वो सब मैं डिस्कस आप लोगों के साथ कर देता हूँ। अब कस्टमर की शिकायत इसके अंदर ये आ रही है कि हमारी वॉशिंग मशीन जब स्पिन मोड पे जा रही है तो इसका जो पल्सेटर है, यानी जो चीज़ कपड़े को वॉश करती है, एक्चुअली उसको तो घूमना नहीं चाहिए, तो पल्सेटर जो है इसका वो भी घूमता है और ड्रम भी थोड़ा थोड़ा घूमता है। या तो फिर कभी कभार ये होता है कि पल्सेटर ही घूमता रहता है, ड्रम बिल्कुल नहीं घूमता है। देखें इसके अंदर होता क्या है, मैं आपको बताऊँ। देखें ये मोटर है, ठीक है। अगर मोटर को आप देखेंगे यहाँ से यूँ रोटेट कर रहा हूँ, देखो मैं फिंगर से देखो इसको ऐसे भी कर रहा हूँ, ऐसे भी कर रहा हूँ, ये रोटेट हो रही है। आपकी वॉशिंग मशीन जब स्पिन मोड पे जाती है तो वॉशिंग मशीन की जो मोटर है वो एक तरफ तो रोटेट करनी चाहिए, लेकिन स्पिन मोड पे जाने के दूसरी तरफ इसको रोटेट नहीं करना है इस तरह जितनी ईजी ये रोटेट कर रही है, ठीक है। इसकी रीज़न क्या होती है? इसकी रीज़न ये होती है कि इसके अंदर ये कैचर लगा हुआ होता है। मैं 10 बार नहीं कई बार आप लोगों को बता चुका हूँ कि ये कैचर लगा होता है इस मोटर के अंदर, और ये मैकेनिज्म गेयर बॉक्स के साथ लगा होता है। मैं थोड़ा सा जूम करके दिखाता हूँ आपको। ये कैचर जो है मैकेनिज्म गेयर बॉक्स के साथ लगा होता है, और आप गौर से देखेंगे, अगर मैं थोड़ा सा मूव करूँ तो ये नीचे देख सकते हैं कि किस गरारियाँ बनी हुई हैं। ये कैचर जो होता है ये इन गरारियों को ग्रिप करता है, ठीक है। यानी जब आपकी वॉशिंग मशीन स्पिन मोड पर जाती है तो ये कैचर इस तरीके से दूर हो जाता है। जब ये इस तरीके से दूर हो जाता है, आप नीचे से देख सकते हैं, ये इस तरीके से जब दूर होता है तो आपकी मोटर जो होती है एक तरफ ये लॉक हो जाती है, और दूसरी रोटेशन जो हमने इसकी वायरिंग से एडजस्ट किया हुआ होता है, तो दूसरी रोटेशन के ऊपर फिर इसका जो ड्रम होता है, वॉशिंग मशीन का जो ड्रम होता है वो वर्क करने लगता है, जो यहाँ पर ड्रम होता है, ठीक है। तो एक रीज़न ये होता है कि ये जो रॉड होती है, ये जो कैचर बोल दो, रॉड बोल दो, जो आप चाहे बोल दो, ये रॉड जो है जब आपकी ये मोटर, ये ड्रेन मोटर है, ठीक है। इसमें 3 वायर वाली मोटर लगी हुई है, 4 वायर वाली लगी हुई है, किसी की 2 वायर वाली होती है। जब आप वॉशिंग मशीन को स्पिन मोड पे डालते हैं तो ये जो मोटर होती है, ये मोटर इस कैचर को ऐसे बैक करती है। जब ये मोटर इस कैचर को बैक करती है तो ये जो आपको स्टिक नज़र आ रही है, ये स्टिक इस तरीके से पीछे रोटेट होती है, देख रहे हैं, ये इस तरीके से पीछे रोटेट होती है। तो जब ये स्टिक पीछे रोटेट होती है तो नीचे जो आपको वो नज़र आ रही है, जो गरारियों को ग्रिप करके रखा है, ये वाली ये रॉड जो होती है वो हट जाती है, ठीक है। मैं हिला रहा हूँ, देखें आपको नज़र आ रहा होगा, ये मूव कर रही है। तो ये जब इस तरीके से रोटेट होती है तो ये वाली जो रॉड होती है, जो गरारियों के ऊपर होती है, ये वाली, तो ये बैक पे रोटेट होती है। जैसे ही ये बैक पे रोटेट होती है तो आपकी मोटर की जो वन साइड होती है वो लॉक हो जाती है, और वॉशिंग मशीन की जो मोटर है फिर ऐसे आप जब हाथ से घुमाएंगे तो ये हाथ से नहीं घूमेगी क्योंकि लॉक हो जाएगी, और फिर इसका ड्रम घूमेगा। और मशीन चूंकि आपने लेटा के रखी है तो ड्रम बहुत ताकत से घूमेगा इसका, ठीक है। तो कोशिश कीजिए सिर्फ एज टेस्टिंग उसको यूज़ कीजिए, टेस्टिंग के लिए देखें कि ड्रम उसका सही घूम रहा है कि नहीं घूम रहा है। अदरवाइज उसको लेटा के यूज़ मत करें, उसको फ़ौरन से स्टैंड करके ही इस्तेमाल करें, क्योंकि ड्रम बहुत जोर से घूमता है, ठीक है। तो मशीन पूरी आपकी बजेगी। तो एक रीज़न तो ये होता है कि ये कैचर जो होता है ये यहाँ से टूट जाता है, ठीक है। एक रीज़न ये होता है ये ड्रेन मोटर जो होती है यहाँ से टूट जाती है। एक रीज़न ये होता है ड्रेन मोटर जो है यहाँ से वर्क नहीं कर रही होती, तार जल जाते हैं, या ड्रेन मोटर जो होती है ये ख़राब हो जाती है, जल जाती है। तो जब आप स्पिन मोड पे डालते हैं तो ये कैचर ऐसा बैक नहीं होता क्योंकि मोटर ख़राब होती है, और ये जो रॉड होती है ये यहीं पड़ी रहती है। तो इसलिए आपकी वॉशिंग मशीन ज़्यादातर दोबारा रिंस पे चली जाती है। यानी अगर आपकी ये मोटर ख़राब है, या यहाँ से कैचर ख़राब है, या कुछ भी इसमें से कुछ भी मसला इन चीज़ों में से, तो आप
आपकी वॉशिंग मशीन बाज़ दफ़ा बार बार रिंस करेगी। तो लोग अक्सर मुझसे कहते हैं कि सर हमारी मशीन बार बार रिंस करती है। तो रिंस बार बार करने की वजह भी यही होती है कि आपकी ड्रेन मोटर वर्क नहीं कर रही होती, जिसकी वजह से जब पानी गिरने की बारी आती है तो पानी इसका जैसे ही बाहर चला जाता है या पंप लगा हुआ होता है, पंप पानी बाहर फेंक देता है, तो उसके बाद ये कैचर जो होता है कैचर खिंचता नहीं है। जब कैचर इसका नहीं खिंचता, देखें मोटर मूव कर रही है ना कैचर के साथ, जब ये कैचर इसका बैक नहीं जाता तो आपकी वॉशिंग मशीन दोबारा से पानी लेना शुरू कर देती है। तो रिंस में प्रॉब्लम आती है, वो भी इसी वजह से आती है। स्पिन नहीं कर रही होती तो भी इसी वजह से आती है। अब हमने देखें, ये आप देख सकते हैं किस कदर जंग है। हमें पहले इस मसले को सॉल्व करेंगे जो हम लेके आए, हमारे पास कस्टमर ने लाया। तो आप देख सकते हैं इसकी क्या कंडीशन है, क्या हालत है। तो हम इसको थोड़ा सा पहले ऑयली करेंगे। मैं ऑयल लेके आया हूँ, थोड़ा सा ऑयल डालूंगा ताकि, अब ऑयल कहाँ कहाँ डालना है आपको ये भी बता देता हूँ। देखें ये देखें हमने ऑयल डाल दिया, ठीक है। अब हम इसको बंद कर दें। ये मैं तेल स्पेशल लेके आया ताकि आप लोगों को दिखाऊं। लोग अक्सर पूछते हैं सर ऑयल कहाँ लगाना है, हमें बता दे भाई। तो ये मैंने ऑयल लगा दिया। देखें ये स्क्रू के ऊपर, ये स्क्रू की रॉड होती है, इसकी जो बेसिक जो एडजस्टमेंट है वो ये स्क्रू है, ठीक है। तो अब हम इस स्क्रू को एडजस्ट करेंगे। आपके पास किसी किस्म के भी टूल हो आप उठा लें, अगर कुछ भी ना हो तो प्लास उठा लें, जो दिल करे उठा लें, लेकिन उससे आप इसको एडजस्ट करें। ये मेरे एक हाथ से नहीं खुल रहा क्योंकि बहुत ज़्यादा ताकत मांग रहा है, तो इसको मुझे दो हाथ से करना पड़ेगा और मैं कैमरा भी पकड़ रहा हूँ। तो पहले मैं इसको एडजस्ट करके सेटिंग करूँगा, इसके बाद फिर इंशाल्लाह दोबारा वीडियो बनाऊँगा। अब देखें ये हमने इसको ऑयल लगाया, ठीक है। अब ये जो स्क्रू होता है, ये जो नट होता है आपके पास, ये नट बोल्ट है। आप गौर से देखेंगे तो दो बोल्ट लगे हुए हैं, एक ये वाला बोल्ट इसमें लगा हुआ है और एक ये नट लगा हुआ है, ठीक है। तो अब आप इसको जब घुमा रहे हैं, देखें ये मूव कर रहा है। पहले मैं कोशिश कर रहा था, नहीं हो रहा था। अब आप देखेंगे कि मैं इस नट बोल्ट को देखें, इसके मैंने कितना गैप किया। पहले ये इतना गैप था, गौर से देखें ये इतना गैप था। तो जब स्पिन मोटर मेरी काम कर रही थी तो ये थोड़ा देर से बाद आके इसके टच होता था और फिर पीछे मूव करता था और फिर ये स्टिक जो है, ये वाली स्टिक पीछे जा रही थी। तो अब मैंने क्या किया कि इसकी सेटिंग को थोड़ा मैंने बढ़ा दिया, क्योंकि जाहिर सी बात है जंग बहुत ज्यादा हो गया, नरम हो गया वो नीचे से। तो इसकी स्पीड को मैंने, इसकी सेटिंग को क्या कर दिया, ज्यादा कर दिया। अब मैंने इसकी सेटिंग को जब ज्यादा किया तो अब मैं देखूंगा कि मेरी सेटिंग ज्यादा करने से कितना फर्क पड़ा है, फर्क पड़ा है नहीं पड़ा है, जो भी है। अब मैं इसकी सेटिंग को देखें मैंने कितना करीब किया, पहले यहाँ थी ये, इतना फर्क था। तो जब आपको अपने वॉशिंग मशीन के स्पिन ड्रम को कितनी स्पीड में किस हद तक ये कैचर को कनेक्ट करना है, नहीं करना है, हुआ है कि नहीं हुआ है, इसी स्क्रू की मदद से आप उसको एडजस्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो अब हम इसको चलाएंगे, स्टार्ट करेंगे, चेक करेंगे ये आया हमारा मसला हल हुआ है कि नहीं हुआ है। हम इस मसले को हल करेंगे। एक और चीज आपको बता दूं कि वॉशिंग मशीन जो होती है, अक्सर वॉशिंग मशीन में एक फॉल्ट आता है कि लोग कपड़े डालते हैं तो वो कपड़े जो है वो मशीन फिर आवाज करती है और प्रॉपर तरीके से रिंस नहीं करती, ठीक है। तो उसकी वजह होती है ये रॉड्स, ये देखें रॉड्स लगी हुई है, एक ये रही, इस तरीके से ये 4 रॉड्स लगी हुई हैं। ये देखें ड्रम को इसने उठाया है। ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन का जो ड्रम होता है वो हैंग हुआ होता है। अगर ये रॉड्स, एक भी रॉड्स इनमें से ख़राब हो जाती है, ठीक है, या सही तरीके से जंप नहीं देती है, क्योंकि जंपर का काम करते हैं, तो आपका जो ड्रम है प्रॉपर बैलेंसिंग नहीं करता, तो जिसकी वजह से यहाँ पर एक सेंसर लगा हुआ होता है। ये ड्रम हिल के उससे कनेक्ट होता है। जैसे ही हिल के उस पर टच होता है तो आपकी मशीन जो होती है वो एरर दे देती है, ठीक है। तो एरर की वजह ये होती है आपकी मशीन में, क्योंकि यहाँ सेंसर होता है, वो बेतुका यानी डिसबैलेंस हो रहा होता है, तो वो एरर वहाँ से उस वजह से आता है। तो ऐसी सूरत में आपको ये रॉड्स जो है, एक नहीं 4 रॉड्स चेंज करनी है। जब भी आपकी वॉशिंग मशीन में खराबी आएगी, चारों की चारों रॉड्स ही आपको बदलनी है। अब देखें जैसे ही हमने उसकी एडजस्टमेंट करी, नीचे से थोड़ा सा उसको बढ़ा दिया, जैसे ही हमने बढ़ाया तो वॉशिंग मशीन अब देखें प्रॉपर तरीके से रिंस करना शुरू कर दी। सो दिस इज़ द वे आप लोगों को किस तरीके से काम करना है, किस तरीके से वर्क करना है, मैं आपको कम्प्लीटली गाइड कर चुका। किस नट बोल्ट को आपको हिलाना है, कितना एडजस्ट करना है, ये भी मैं आपको गाइड कर चुका। स्पिन अगर वॉशिंग मशीन नहीं करती तो जंपर का क्या इशू होता है, जंपर किस तरह सेंसर से कनेक्ट होता है, मैं ये भी आपको गाइड कर चुका।
अब मुझे नहीं लगता कि मेरी वीडियोस में कोई ऐसी बात भी बाकी होगी कि जो आपको रहती है या कन्फ्यूजन करती होगी। मज़ीद फिर भी कुछ भी आप लोगों का कन्फ्यूजन है, मेरा कमेंट मुझे करें, मुझे बताएं। और मेरा सेल नंबर जो है वो मेरे कवर पेज पर यूट्यूब चैनल के चैनल 8 पर मैंने दिया हुआ है। आप मुझसे कांटेक्ट करें, कंसल्ट करें, और हो सके तो मुझे अपने जो भी मशीनरी है, रेफ्रिजरेटर हो, एयर कंडीशनिंग हो या वॉशिंग मशीन हो, किसी चीज़ में भी फॉल्ट अगर आपका है तो आप हमें उसकी वीडियो बना के भेजें। हम उस पर ब्रीफिंग आपको देंगे, कोशिश करेंगे कि आपका काम आप खुद कर सकें। अगर आप खुद कर नहीं सके तो इसके बाद फिर इंशाल्लाह ताला हम आपको सर्विसेज भी प्रोवाइड करेंगे। तो होपफुली वीडियो आप लोगों को बहुत पसंद आने वाली है। मज़ीद वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। थैंक यू। अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह के अमान में।